सारे जय एम सिद्धि। मेरा नाम रिपका, ये मेरे हसबेंड, इन्हों का नाम रवि। असं जलंधर शहर के रहने वाले हाँ। अज मैं अपने जीवन की बहुत वड्डी टेस्टमनी देन जा रही हाँ। नवंबर 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਮੈਰਿਜ ਹੋਈ। ਮੈਰਿਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਜੀ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਸੀ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਬੇਬੀ ਪਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਸੀ। ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਸੀ ਦਾ ਤੀਸਰੇ ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹੋਸਪਿਟਲ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਚੈੱਕਅਪ ਲਈ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਕੈਨਿੰਗ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ। ਤਾਂ ਸਕੈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੋਨੋਂ ਜੀ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਬੜੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ। ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਮੇਰਾ ਡਾਈਟ ਪਲਾਨ ਚੇਂਜ ਕਰਿਆ, ਮੈਡੀਸਿਨ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਨਾਂ ਪੂਰੇ ਪ੍ਰੋਟੀਨ ਵਾਲੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖਾਣ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਫੋਲੋ ਕਰਿਆ ਪਰ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਬੇਬੀ ਦੇ ਕੋਈ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ 'ਚ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਸੀ ਦਾ 6ਵਾਂ ਮਹੀਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਚੈੱਕਅਪ ਲਈ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਸਕੈਨਿੰਗ ਲਈ ਬੋਲਿਆ। ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਕੈਨਿੰਗ ਕਰਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ 'ਚ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ ਬਿਲਕੁਲ ਘੱਟ ਏ। ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ 6ਵੇਂ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਉਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ ਨਹੀਂ ਆ, 1 ਮਹੀਨਾ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਬੇਬੀ ਦੇ ਸਿਰ ਦੀ ਗਰੋਥ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ, ਮਤਲਬ ਅਬਨੋਰਮੈਲਿਟੀ ਦੀ ਸ਼ੋ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸਿਰ ਦੀ ਗਰੋਥ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਨਾਲ ਹੀ ਕਿਡਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਵੀ ਸ਼ੋ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਫਿਟਲ ਹੈੱਡ ਦੀ ਸ਼ੇਪ ਸੀਗੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪਲਸੈਂਟਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਨਾੜੂ ਜਿਹੜਾ ਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਡਿਲੀਵਰੀ ਟਾਈਮ ਕਹਿ ਰਹੇ ਡਾਕਟਰ ਕਿ ਮਤਲਬ ਥੋੜ੍ਹੀ ਅਬਨੋਰਮੈਲਿਟੀ ਆ ਸਕਦੀ ਆ, ਮਸ਼ੀਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਬੀ ਨੂੰ ਲਾਉਣਾ ਪੈ ਸਕਦਾ। ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਜਿੰਨੀ ਸਾਨੂੰ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਬੇਬੀ ਦੀ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਫਸਟ ਬੇਬੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਨਾਲ ਹੀ ਮਤਲਬ ਇੱਕਦਮ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਗਏ। ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਅਤੇ ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਮਤਲਬ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਨਗਾ ਦਿੱਤੀ। ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਡਾਈਟ ਪਲਾਨ ਚੇਂਜ ਕਰਿਆ, ਮੈਡੀਸਿਨ ਚੇਂਜ ਕਰੀ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਖਾਣ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ। ਟੈਨਸ਼ਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਰੂਮ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਰਹੀ, ਚਿੜਚਿੜੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ, ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਏਗਾ ਮੇਰਾ ਬੇਬੀ, ਹੋਊਗਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੋਊਗਾ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦੇ ਸਿਰ 'ਚ। ਮਾਰਨਿੰਗ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜੋਬ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਨਾ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋਏਗਾ। 8ਵੇਂ ਮੰਥ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਚੈੱਕਅਪ ਵਾਸਤੇ ਗਏ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਕੈਨ ਕਰਵਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਸਕੈਨ ਕਰਵਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਗਰੋਥ ਵਧੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਸਕੈਨ ਕਰਵਾਈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਗਰੋਥ ਮਤਲਬ ਸੇਮ ਦੀ ਸੇਮ ਸੀ, ਵੇਟ ਗੇਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਮਦਰ ਦਾ ਨਾ ਬੇਬੀ ਦਾ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਡਿਲੀਵਰੀ ਮਤਲਬ ਕਰਵਾ ਲੈਂਦੇ ਹੁਣੇ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਸਾਨੂੰ ਡਿਲੀਵਰੀ ਵਾਸਤੇ ਸੁਜੈਸ਼ਨ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸਾਡਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ 'ਤੇ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਖਮਰਾ ਚਰਚ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਟੈਸਟਮਨੀ ਨਾਲ ਬਲੈਸ ਕਰਦਾ ਔਰ ਵੱਡੇ ਚਮਤਕਾਰ ਕਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਖਾਮਰਾ ਚਰਚ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੇ ਔਰ ਮੀਟਿੰਗ ਨੂੰ ਅਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਪੇਟ 'ਤੇ ਅਨੋਇੰਟਿੰਗ ਓਇਲ ਲਗਾ ਕੇ ਰੱਖਦੀ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ 'ਤੇ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਲੇ ਹੈਂਡ ਫੋਰਮ ਫਿਲ ਕਰਾਇਆ। ਫਿਰ 16 ਜੁਲਾਈ 2023 ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਦਾਸੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਹਸਬੈਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੇ ਹੈਂਡ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੀ। ਜਦੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਦਾਸੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਕੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਸ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਰਿਸੀਵ ਕਰਿਆ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਬੋਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ। ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬੇਬੀ ਨੇ ਵੀ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਮੂਵਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਿਆ। ਉਸ ਲੇ ਹੈਂਡ ਪ੍ਰੇਅਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਚੈੱਕਅਪ ਲਈ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਕੈਨਿੰਗ ਲਈ ਕਿਹਾ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਕੈਨਿੰਗ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬੇਬੀ ਦੀ ਗਰੋਥ ਹੋਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਬੇਬੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੁਣ ਸਹੀ ਆ, ਵੇਟ ਉਹਦਾ ਗੇਨ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਆ, ਸ਼ੇਪ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਫਿਰ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ 31 ਅਗਸਤ 2023 ਨੂੰ ਹੈਲਦੀ ਬੇਬੀ ਬੋਏ ਨਾਲ ਬਲੈਸ ਕੀਤਾ। ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਘਰ ਬੇਬੀ ਨੇ ਜਨਮ ਲਿਆ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਟੈਸਟ ਕੀਤੇ, ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆ, ਬਿਲਕੁਲ ਨੋਰਮਲ, ਕੋਈ ਹੈੱਡ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆ, ਕੋਈ ਕਿਡਨੀ 'ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਆ, ਬੇਬੀ ਦਾ ਵੇਟ ਵੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਪ੍ਰੋਪਰ ਆ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਨੋਰਮਲ ਆ। ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਖੁਦ ਹੈਰਾਨ ਸੀ ਕਿ ਰਿਪੋਰਟ 'ਚ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਰਿਹਾ ਵੇਟ, ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ। ਜਦੋਂ ਬੇਬੀ ਡਿਲੀਵਰ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਇਹ ਵਰਡ ਸੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੇਬੀ ਬੋਏ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਭੈਣਾਂ ਕੋਲ ਕੋਈ ਬੇਬੀ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਸੀ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰੋ, ਜਿੱਦਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜੀਵਨ 'ਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉਦਾਂ ਹੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜੀਵਨ 'ਚ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰੇਗਾ।
इस वड्डी ब्लैसिंग दे लई असी परमेश्वर दा धन्नवाद करदे आ ते परमेश्वर दे दास ते दासी दा भी बहुत धन्नवाद करदे आ सारे जैम्स दी। ये अमृतसर ब्रांच की गवाही है, इस सिस्टर का नाम रितिका है। इनकी गवाही है कि 2 साल पहले इनको यूरिन लीकेज का रोग होना शुरू हो गया था और ये अपने यूरिन को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। इनका यूरिन बीच में ही लीक होता था। इनकी एज जो है वो 40 इयर्स की है और ये बीमारी इनको 2 साल पहले लग चुकी थी। ये अपने यूरिन को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं कर पाते थे और आज ये अमृतसर ब्रांच से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इन्होंने अपनी गवाही को भेजा है, आइए हम इनकी गवाही को इनकी जुबानी सुनते हैं। मेरा नाम रितिका है, मैं गवाही अमृतसर ब्रांच तो दे रही हूँ। आज तो 2 साल पहला मैं यूरिन लीकेज की प्रॉब्लम सी, पर ये मैं इग्नोर कर दी सी, कि छोटी मोटी गल है, चलो अपने आप ठीक हो जाएगी। पर दिन भर दिन ही मेरी प्रॉब्लम बढ़ती जा रही थी। तो फिर मैं डॉक्टर को गई, उन्होंने मैनू दवाई दे दी कि खाओगे तो ठीक हो जाएगी, पर मैं ना इस प्रॉब्लम तो छुटकारा नहीं सी मिलता गया। जो भी ये मैं यूरिन लीकेज होता से तो मैं वॉशरूम जाती सी, तो मेरा वॉशरूम तक पहुँचते पहुँचते मेरा यूरिन लीक हो जाता से। तो मेरे घट्टो घट 5-6 बारी कपड़े बदलने पैदे से, तो दवाइया तो मैं कोई फर्क नहीं पिया। तो मैं अपने परमेश्वर के उत्ते फेर से कि मेरा परमेश्वर ही मैं चंगा करेगा। फिर मैं मंगलवार काउंसलिंग फॉर्म भरवाया, तो फिर मेरी 24/9/2023 मेरी ले हैंड। जब मम्मा का हाथ मेरे सिर पर आया तो मैंने बहुत ठंडक महसूस हुई, और उस तो बाद मैं घर जाके, आज मैंने 14 दिन हो गए हैं, आज मैं इस प्रॉब्लम तो पूरी तरह ठीक हो चुकी हूँ। कोई लीकेज की प्रॉब्लम नहीं है, मैं बिल्कुल ठीक हो चुकी हूँ। इसके लिए मैं परमेश्वर का, परमेश्वर के दास दासी का धन्यवाद करती हूँ। सब मेरे को चैन से तारीफ करेंगे, परमेश्वर की जोर से तारीफ करेंगे इस बड़ी हीलिंग के लिए। ये सिस्टर बताते हैं इस रोग के कारण ये पूरी तरह से इनकी लाइफ डिप्रेस हो चुकी थी और उस सामर्थ्य प्रार्थना को रिसीव करने के बाद आज 14 दिन हो चुके, ये पूरी तरह उस गुप्त रोग से आजाद हो चुके हैं। जोर से तारीफ करेंगे जीवित परमेश्वर की, तारीफ करते जाएंगे, जोर से तारीफ करेंगे। भाई का नाम कुलदीप सिंह है। इस भाई की गवाही है कि 4 साल पहले गलत संगति में जाने के कारण इन्होंने चिट्टे का नशा करना स्टार्ट कर दिया था और धीरे धीरे इन्होंने चिट्टे का ओवर नशा करना स्टार्ट किया और ये नशा इनकी लाइफ में बढ़ता ही जा रहा था। और आज ये भाई बरनाला ब्रांच से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और आइए पहले सुनते हैं इनकी गवाही हम इन्हीं की जुबानी। मेरा नाम कुलदीप सिंह है, मैं बरनाला ब्रांच तो गवाही देने जा रहा हूं। मैं अपने जीवन की सब तो बड़ी गवाही देने जा रहा हूं। मैं आज तो 4 साल पहले, 3-4 साल पहले गलत संग दी जान दी वजह ना चिट्टे का नशा करन लगा सी। मैं एक दिन के बीच 3-4 इंजेक्शन लाता सी, ते जब घरे जाता सी साडे घरे क्लेश पैंदा सी, ते मैनू रात नू नशे दे कारण दौरे पैने भी शुरू हो गए सी। ते उस तो बाद मेरे घरदिआं ने हक के मैनू सेंटर भेजिआ, ते उत्थों मुझे बहुत दवाई खाधी, इन्नी कारण मैं सारे जिहड़ी कमाई सी ओह नशे ने खराब कर दिंदा सी। ते बाद चों दोस्तां ते रिश्तेदारां तों मैं पैसे मंगदा सी, ते फिर मैनू किसी रिश्तेदार ने हमरा चर्च बारे दस्सिआ। मैं लगातार चर्च आउण लगा, फिर 23/7/23 नू मेरे ते मम्मा जी ने ले हैंड कीती, ते उस तों बाद तारीफ करें सबसे जोर से इस अद्भुत गवाही के लिए कि कैसे परमेश्वर ने इस ब्रदर को उस नशे की स्पिरिट से आजाद किया और जैसे ही परमेश्वर की दासी का सामर्थी हाथ इनके ऊपर आया और उन्होंने उस ले हैंड को स्पर्श को रिसीव किया। तारीफ करें सज्जन इस बड़ी गवाही के लिए, इस अद्भुत गवाही के लिए कि कैसे परमेश्वर ने इन्हों को उस नशे से आजाद किया। जैसे ही वो सामर्थ्य स्पर्श इनके ऊपर आया, अब ये भाई 2 महीने 12 दिन से पूरी तरह से इस नशे से आजाद है। तारीफ करें सज्जन, महिमा दे उस परमेश्वर के जीवित नाम को, अपने हाथ को उठा के सज्जन थैंक यू जीसस बोल के हुए सज्जन। सिस्टर का नाम बीना पाल है,
इनकी गवाही है। पिछले 10 साल से इनके पेट के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा भारीपन रहता था, इस सिस्टर को उठने बैठने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, और आज ये वेस्ट बंगाल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आइए हम इनकी जुबानी सुनते हैं कि किस तरह परमेश्वर ने इन्हें हील किया, इन्हें ब्लेस किया। सबको जय मसीह की। मैं आज इस बहन की गवाही देने जा रही हूँ। इनका नाम बीना पाल है और ये बहन वेस्ट बंगाल ईस्ट मेदिनीपुर के रहने वाले हैं। ये बहन की ये गवाही है कि 10 साल पहले इनको पेट का भयानक रोग हो गया था। इसकी वजह से इनके पेट में असहनीय पेन रहता था और पेट में एक अजीब सा भारीपन भी रहता था। इसके वजह से ये बहन कोई भी घर का काम नहीं कर पाते थे, बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे। फिर ये जब डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने इनको मेडिसिंस को दिया। लगातार मेडिसिंस को लेने के बाद भी इनको कोई भी फर्क नहीं पड़ा। इनकी हालत दिन ब दिन खराब होती जा रही थी। इनकी इस हालत को देख के किसी ने इनको अंकुर नरुला मिनिस्ट्रीज के बारे में बताया। ये बहन उसके अंडर मेदिनीपुर ब्रांच में लगातार आते रहे और ये बहन जब टेस्टिमनीज को देखते थे, इनके मन में बहुत ज्यादा फेथ बढ़ता था कि परमेश्वर इनको एक दिन जरूर हील करेंगे। फिर 14 सितंबर 2023 को ये बहन जब अंकुर नरुला मिनिस्ट्री खामरा चर्च गए, वहाँ पे जब इनका इनके ले हैंड के लिए फॉर्म फिलअप हुई और परमेश्वर की दासी पास्टर सोनिया यूसुफ नरुला ने इनके ऊपर ले हैंड को किया, उस सामर्थ्य प्रेयर को रिसीव करने के बाद इनके शरीर में एक गर्माहट से महसूस हुई कि उसके बाद इनको एक प्रेशर आई। ये बहन जो वॉशरूम गए, इनके गुप्तांग से दो बड़े बड़े रसौली निकल के बाहर आए। उस दिन के बाद से बहन बिल्कुल हील है, बिल्कुल फ्री हो चुके, बिल्कुल आजाद है। परमेश्वर ने इनको हील किया, ये हर काम खुद कर पा रहे हैं, इनको कोई भी पेन कोई भी भारीपन कुछ भी नहीं है। इस बड़ी गवाही के लिए परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं और उनके दास अपोस्टल अंकुर यूसुफ नरुला दासी पास्टर सोनिया यूसुफ नरुला का धन्यवाद करते हैं। सबको जय मसीह। तारीफ करेंगे परमेश्वर की, जोर से तारीफ करेंगे जीवित परमेश्वर की। और 14 सितंबर 2023 जिस दिन इनके ऊपर सामर्थ्य वो हाथ रखा गया, आइए पहले हम उस प्रार्थना को देखते हैं। और ये सिस्टर बताते हैं कि जैसे ही वो सामर्थी हाथ इनके ऊपर आया, उसी टाइम इन्हें वॉशरूम का प्रेशर हुआ और जब ये बहन वॉशरूम गए, उस वॉशरूम के द्वारा, इनके यूरिन के द्वारा, इनके दो बड़ी मांस वाली रसौलियां आई जो आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं। और ये सिस्टर पूरी तरह से शॉक हो चुके थे क्योंकि ये खुद भी नहीं जानते थे कि इनके अंदर वो रसौलियां थी, पर वो सामर्थ्य प्रार्थना को रिसीव करने के बाद परमेश्वर ने इन्हें छुआ और आज ये पूरी तरह से फ्री हो चुके, पूरी तरह से हील हो चुके। इस बड़ी टेस्टिमनी के लिए परमेश्वर का थैंक्स करते हैं। तारीफ करेंगे परमेश्वर की इस गवाही के लिए, जोर से तारीफ करेंगे जीवित परमेश्वर की। ईश्वर के दास के द्वारा टीचिंग्स को सुनने के लिए, अनाउंसमेंट्स और अपडेट्स को जानने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि जब भी कोई नई अपडेट हो तो आप सबसे पहले जान सकें।